हेलो दोस्तों, हमारे बेबीज़ को कफ एंड फीवर का प्रॉब्लम हो गया था तो डॉक्टर ने नेबुलाइज करने बोला था। पहले तो ये दोनों नेबुलाइज़र को मना कर रहे थे, बिल्कुल नहीं ले रहे थे, बहुत परेशान कर रहे थे। लेकिन उसके बाद अन्वित ने कारनामा करके दिखाया। अन्वित ने बड़े ही डिसेंट लड़के के जैसे खुद से नेबुलाइज करने का सोचा और कुछ भी शैतानी नहीं करी, ना परेशान किया ना रोया कुछ भी। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से डांस करते हुए, एंजॉय करते हुए अपने आप को नेबुलाइज कर रहा है। उसके बाद हमने उसको चीयर अप करना भी स्टार्ट कर दिया था। बहुत अच्छे से उसका नाम ले रहे थे और वो भी इस चीज़ को बड़ा एंजॉय कर रहा था। I love you. Anvit, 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 Anvit.